ये देखिए हिमाचल प्रदेश का नज़ारा, अभी देख लीजिए क्या समस्या है। पूरा पूरा गटर उडर सब डूब गया। वीडियो बना के भेज ना, वीडियो बना के। पूरा थी पत्थर भी डूब गया, ये पूरा बाढ़ आ गया। देख लीजिए, देख लीजिए कितना नतीजा। जहाँ पे काम कर रहे थे यहाँ पे काम कर रहे थे, ये पूरा डूब गया। कटिंग लगा हुआ है, ये देखिए पूरा इधर से भी रेत चल रहा है। करंट है, करंट चल रहा है, देख लीजिए।